खुशी का असली कैरेक्टर निगेटिव होता है। इसी वजह से जब हम बिल्कुल आराम में होते हैं तो हमें अपनी खुशी का एहसास भी नहीं होता। सब कुछ इतना शांत और हल्की सी फीलिंग के साथ गुजरता है कि हमें कुछ भी अलग नहीं लगता जब तक वो पल गुजर नहीं जाता। जब वो खुशी चली जाती है तभी हमें लगता है कि कुछ कमी सी हो गई है और तब समझ आता है कि खुशी चली गई। उस वक्त हम रियलाइज करते हैं कि हम उस पल को पकड़ नहीं पाए और फिर हमें अपने आप पर भी थोड़ा दुख होता है, साथ ही वो कमी भी महसूस होती है।